जंगल में सुबह का वक्त था। सूरज की किरणें दरख्तों के पत्तों पर झिलमिलाती हुई उतर रही थी। परिंदे चहचहा रहे थे, हर तरफ जिंदगी थी। मगर जंगल के एक बड़े दरख्त पर बंदर टूटू सोया हुआ था और जैसे ही आंख खुली उसके दिमाग में वही शरारत चमकी जिसके लिए वो मशहूर था। आज भी सबको ज़रा जगाया जाए, टोटू ने आंख मलते हुए कहा और दरख्त की चोटी पर चढ़कर जोर से चीखा, पुच्चू भागो भागो, शेर आ रहा है, शेर आ रहा है। पूरा जंगल हिल गया। हिरन नीला दरख्तों के बीच छलांगे लगाता भागा। ज़ेबरा ज़ेपी की दाढ़ियाँ पसीने में भीग गईं और तोते, खरगोश, गिलहरियाँ सब अपनी जान बचाने के लिए दौड़ने लगे। फिर कुछ लम्हे बाद जब किसी को शेर नजर न आया तो सब रुक गए। नीला ने गहरा सांस लेते हुए कहा, टोटू की शरारत थी ना ये। टोटू दरख्त से लटक कर कहकहा लगाने लगा, ओहो, तुम सब के चेहरे देखने वाले थे। सबने नाराजगी से उसे देखा मगर वो इतना हंस रहा था कि किसी को डांटने का दिल ना किया। मगर दूसरे दिन फिर वही बात, भागो, शेर आ रहा है। टोटू की आवाज़ गूंजी और पूरा जंगल एक बार फिर दौड़ पड़ा। इस बार तो हाथी मोटू भी अपनी लंबी सूंड हिलाता हुआ छुपने लगा। जब सबको मालूम हुआ कि फिर शरारत थी तो ज़ेबरा ज़ेपी बोला, बस टोटू, एक दिन वाकई शेर आ गया तो कोई तेरी बात पर यकीन नहीं करेगा। टोटू ने हंसते हुए कहा, हो, जब आएगा तब देख लेंगे। अब बात कुछ यूं थी कि जंगल के बादशाह शेर रस्तम को भी बंदर की शरारतों की खबर मिल गई थी। वो बड़ा अक्लमंद मगर सख्त मजाज शेर था। उसने कहा, अगर ये बंदर रोज़ झूठ बोलेगा तो एक दिन इसका नुकसान खुद इसे ही उठाना पड़ेगा। एक दिन रस्तम शेर ने सोचा कि आज ज़रा शिकार के लिए चहलकदमी करे। वो खामोशी से जंगल के बीचों बीच निकला और इत्तेफाक से टोटू उसी वक्त फिर अपनी शरीर आवाज़ लगा रहा था, भागो भागो, शेर आ रहा है। मगर इस बार वाकई शेर आ रहा था। सब जानवरों ने कहकहा लगाया, हाँ, फिर शुरू हो गया टोटू। किसी ने भागने की जहमत भी ना की। हत्ता के नीले हिरन ने मजाक में कहा, हाँ, पर अब शायद शेर रक्स भी करेगा। अचानक नीला के पीछे से जोरदार धार सुनाई दी। सबके कान खड़े हो गए। ज़ेबरा ज़ेपी के पांव कांपने लगे। उन्होंने पलट कर देखा तो रुस्तम शेर उनके बिल्कुल करीब खड़ा था। अब तो पूरे जंगल में भगदड़ मच गई। खरगोश पत्तों के नीचे, बंदर दरख्तों पर, परिंदे आसमान में, सब अपनी जान बचाने लगे। और बेचारा टोटू जिसने झूठा अलार्म लगाया था वाकई दरख्त की शाख पर कांप रहा था। शेर रुस्तम ने गरज कर कहा, कौन था जो रोज सुबह मुझे बदनाम करता है? आज मैं देखता हूँ। सबने कांपते हुए दरख्त की तरफ इशारा किया। बादशाह सलामत वही बंदर था। टोटू का रंग उड़ गया मगर उसी लम्हे उसके जहन में एक तरकीब आई। वो हंसते हुए बोला, और नहीं हुजूर, मैं तो आपके इस्तकबाल की तैयारी कर रहा था। शेर चौंका, इस्तकबाल? कैसा इस्तकबाल? टोटू ने झट से दरख्त की एक टहनी से छलांग लगाई और नीचे आ गया। आलिए जाओ, मैंने सबको कहा कि बादशाह सलामत आ रहे हैं ताकि सब सफाई कर ले, रास्ता खोल दे, आपको सलाम करें, मगर ये नालायक सब भाग गए। शेर रुस्तम ने अपनी दाढ़ी को पंजे से सहलाते हुए सोचा, बात में कुछ दम तो है, मगर ये बंदर इतना होशियार कैसे हो गया? उसी लम्हे पीछे से ज़ेबरा ज़ेपी बोल उठा, बादशाह सलामत, ये झूठ बोल रहा है ये तो। मगर टोटू ने चिल्लाकी से जोर से चीख मारी, ओ नहीं, पीछे देखे बादशाह सलामत, वो कांटेदार झाड़ी में सांप छुपा है। शेर फौरन पलटा और वाकई एक बड़ा काला सांप रेंगता हुआ निकल आया। सब चौंक गए। रुस्तम ने एक ही झपट में सांप को दबोच लिया और सांप रेंगता हुआ भाग गया। अब शेर रुस्तम ने टोटू की तरफ देखा मगर उस बार गुस्से की बजाय मुस्कुराहट के साथ, तो ये सच कह रहा था।
تم نے مجھے خطرے سے بچا لیا۔ ٹوٹو نے سر جھکا کر کہا، جی حضور، کبھی کبھی شرارتی بھی کام کر نکل جاتے ہیں۔ اس دن کے بعد شیر رستم نے جنگل کے سب جانوروں کو جمع کیا اور کہا، آج سے بندر ٹوٹو کو میں سزا نہیں دوں گا، مگر ایک بات یاد رکھو، جھوٹ بولنے والا اگر ایک بار سچ بھی بولے تو اس پر یقین کرنا مشکل ہوتا ہے۔ سب نے سر ہلایا اور ٹوٹو نے شرماتے ہوئے کہا، میں وعدہ کرتا ہوں بادشاہ سلامت اب کبھی جھوٹ الارم نہیں دوں گا، البتہ جب کبھی سچ میں خطرہ ہوگا تو سب یقین کریں گے۔ سب نے ہنس کر تالیاں بجائی اور ٹوٹو نے اپنی دم سے ایک پتے کا تاج بنایا، شیر کے سامنے جھک کر کہا، بادشاہ سلامت زندہ باد اور آپ کے جنگل میں سچ کا راج رہے۔ اس دن سے جنگل میں صبح پھر سے پرسکون ہو گئی، پرندے چہچہانے لگے، جانور ہنسنے لگے اور ٹوٹو وہ اب سب کا پسندیدہ بندر بن گیا تھا، جو کبھی کبھار مذاق تو کرتا مگر ہمیشہ سچ بولتا تھا۔ یہ کہانی ہمیں یہ سبق سکھاتی ہے کہ جھوٹ بولنے والا اگر ایک بار سچ بھی بولے تو کوئی اعتبار نہیں کرتا، مگر سچ بولنے والا اگر کبھی غلطی کرے تو بھی سب اسے معاف کر دیتے ہیں۔